Hi everybody. Today we are going to discuss about the common cold and winter cough. सर्दी के मौसम में ये आम प्रॉब्लम्स जो है देखने में आती है, कॉमन कोल्ड एंड विंटर कफ। देखिए कॉमन कोल्ड का एक्चुअली में है क्या, ये होता है आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो है इन्फेक्शन होता है, जो कि वायरल इन्फेक्शन होता है। राइनो वायरस नाम के वायरस से जो है ये इन्फेक्शन फैलता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी कि नोज, थ्रोट, यानी कि यहां से ऊपर पर जो है ये इन्फेक्शन जो है वो देखने में आता है, जिसमें आपका इसके अलावा राइनो वायरस के अलावा कोल्ड एयर एंड चेंज इन एटमॉस्फेयर, ठंडी हवाओं में या अचानक एकदम से मौसम जब तब्दील होता है, गर्मी से ठंड में आता है आदमी, तो आदमी लापरवाह होता है, तो उस सूरत में जो है ये चीज जो है वो आपका देखने में आती है। इसको हम कॉमन कोल्ड या विंटर कफ कहते हैं। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि विंटर सीजन जो है, सर्दी का मौसम जो है वो मेन फैक्टर होता है इस बीमारी के लिए या इस परेशानी के लिए। इसमें साइन एंड सिम्टम्स क्या होंगे? साइन एंड सिम्टम्स में आपका रनी और स्टफी नोज, नाक से जो है आपका या तो बहता हुआ होगा, पानी बहता रहता है, बार बार पानी आता है, या फिर नाक ठस जाती है बिल्कुल। सोर थ्रोट, गला दुखता है, कफ, खांसी आती है, कंजेशन होता है आपका नोज के अंदर, और आपका स्लाइट बॉडी एक और माइल्ड हेडेक, हल्का सर में दर्द होगा या हल्का बॉडी के अंदर जो है वो आपका पेन मिलता है। स्नीजिंग, बार बार छींक आती है पेशेंट को, बार बार छींक आती है, और लो ग्रेड फीवर यानी कि हल्का बुखार होता है। और इसके अलावा जो है मींस ये समझ सकते हैं कि जनरली जो है आपका फीलिंग अनवेल, यानी कि पेशेंट जो है वो अपने आप को अनवेल फील करता है। तो ये इसके साइन एंड सिम्टम्स। उसके बाद है रिकवर टाइम, यानी कि इसमें कितने वक्त तक ये रहता है। जनरली तो देखिए इसका जो टाइम होता है वो 7 to 10 डेज होता है, 7 to 10 डेज। अदरवाइज जो स्मोकर्स होते हैं, सिगरेट पीने वाले होते हैं, उनमें ये टाइम बढ़ सकता है, ज्यादा दिनों में उनमें जाता है। हाउ स्प्रेड, ये किस तरह से आपका फैलता है? इसका जो वायरस है वो आपका एंटर होता है तो माउथ के थ्रू या नोज के थ्रू या आंखों के थ्रू जो है ये बॉडी में एंटर करता है। और इसके अलावा इट कैन स्प्रेड थ्रू ड्रॉपलेट्स ऑफ एयर, यानी कि आप किसी इंसान के सामने खड़े हैं जो इससे पहले से पीड़ित है, यानी कि उसको पहले से नजला जुकाम हुआ है, कॉमन कोल्ड हुआ है, उससे हाथ मिलाने से या उसके छींकने से या उसके खांसी के होने से कुछ छींटे वगैरह जो है वो आपके चेहरे पर या आसपास पड़ती हैं, तो उससे वो इन्फेक्शन जो है आपका फैल सकता है। हैंड टू हैंड कांटेक्ट, जब आप हाथ से हाथ मिलाएंगे तो जो इन्फेक्शन उसको हुआ है वो आपको भी लगता है। बाई अदर कॉन्टामिनेटेड ऑब्जेक्ट्स, जो पेशेंट था पहले से उसने उसको हाथ लगाया हो और वो आपके संपर्क में आएंगे, जैसे अटेंसिल्स, टॉवल, टॉयज, टेलीफोन, यानी कि खाने पीने के जो बर्तन है उनको में किसी ने पहले से खाया हुआ है और उसको पहले से कॉमन कोल्ड है और वो आप उसको छूते हैं, तो उस कंडीशन में आपको भी हो सकता है। उसका टॉवल आपने इस्तेमाल किया है, उससे भी हो सकता है। उसके खिलौने वगैरह आपने इस्तेमाल किए हैं या उसका फोन वगैरह आपने इस्तेमाल किया है, यानी कि अभी आपको मैंने बताया कि उससे हाथ मिलाने के बाद, उसके बर्तन यूज करने के बाद आप जो है अपने मुंह को, आंखों को टच करते हैं, तो वो इन्फेक्शन आप में भी फिर स्प्रेड हो जाता है। रिस्क फैक्टर्स क्या है? रिस्क फैक्टर्स यानी कि किन में ये ज्यादा हो सकता है, यानी कि किन कंडीशंस में? एज, चिल्ड्रन और यंगर जो है इससे ज्यादा अफेक्टेड होते हैं। वीकेंड इम्यूनिटी सिस्टम, जिसकी इम्यूनिटी सिस्टम वीक हुआ है, जैसे लंबी बीमारी होती है तो लंबी बीमारी के बाद इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर पड़ जाता है, तो उस सूरत में टाइम ऑफ ईयर यानी कि कौन सा मौसम ऐसा होता है जिसमें जो है ये बढ़ सकता है, तो कॉमनली इसमें विंटर सीजन जो है वो आपका देखने में आता है कि विंटर सीजन में इस तरह की कंडीशन बढ़ जाती है। स्मोकिंग करने वालों में ये कंडीशन जल्दी देखने को मिलती है, और आसपास का जो क्राउड है, आपके आसपास जो क्राउड है और उनके में किसी को हुआ है, तो उससे आपका इसके इंफेक्शन के फैलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। कॉम्प्लिकेशंस, यानी कि इससे अवारिदात या दूसरी कौन सी मुश्किलें जो है वो आपका पैदा हो जाती हैं। एक्यूट ईयर इंफेक्शंस, देखिए एक्यूट ईयर इंफेक्शन जो है आपका, जैसे कान में दर्द होना, ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं उसको, कि कान पर जो है, कान के अंदर जो है सूजन आ जाती है, तो उसको इसके बाद यह नजला जुकाम के बाद जो है ये कंडीशन आपकी पैदा हो सकती है। एस्थमा, एक्यूट साइनसाइटिस भी इसमें हो सकती है। प्रिकॉशंस आप क्या रखेंगे? क्या
जो है आप सावधानियां रखेंगे इसमें वॉश योर हैंड विद सोप, साबुन से आपके हाथ जो है वो आपका तकरीबन 20 सेकंड तक जो है उसको अच्छी तरह से आप वॉश करेंगे। और इसके अलावा जो है डिसइंफेक्टेंट योर स्टफ, यानी कि जैसे आपके डोर नोब्स है, लाइट स्विच है, इलेक्ट्रॉनिक्स है और अदर थिंग्स जो लग रहा है आपको ये इन्फेक्टेड हो सकती है, उनके ऊपर कोई भी सैनिटाइजर वगैरह आप जो है उसके ऊपर या डिसइंफेक्टेंट जो है उसके ऊपर छिड़क कर जो है वहां से उसको नष्ट कर सकते हैं या वहां पर ये सावधानी आप बरत सकते हैं। कवर योर कफ, स्टे अवे फ्रॉम प्यूपिल विद कोल्ड, जिस इंसान को इस तरह का परेशानी हुई है उससे थोड़ा सा दूरी बना के रखें। और अवॉइड क्लोज कॉन्टेक्ट ऑफ सच पर्सन, ऐसे इंसान से थोड़ा सा दूरी बनाकर रखें। व्हाट फूड टू टेक, कौन सा भोजन जो है वो आपको लेना चाहिए, किस तरह का खाना आपको लेना चाहिए। तो इसमें हॉट सब्सटेंसेस जो है आपका गर्म चीजें, जैसे आपका चिकन सूप है, कहवा है, गार्लिक्स है, जिंजर है और आपका जो है कोकोनट वाटर और हॉट टी वगैरह जो है वो आपका इस्तेमाल ऐसे मौसम में करते रहना चाहिए। व्हाट फूड टू अवॉइड, कौन सी चीजें आपको अवॉइड करनी चाहिए। इसमें आपका कार्ब्स हैं यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स जिनके अंदर ज्यादा होता है, उस सब्सटेंस का कम इस्तेमाल करना चाहिए। सिट्रस फूड जो है आपका, फ्रूट जो है खट्टे जो फ्रूट्स होते हैं उनका इस्तेमाल, ठंडी चीजों से आपका परहेज रखना चाहिए। ट्रीटमेंट को जब हम देखते हैं तो ट्रीटमेंट में देखिए इसमें आपका डीकंजेस्टेंट जो कि आपका कंजेशन को रिलीव करे, ये होता है आपका स्यूडो इफिड्रिन, एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स जो है हम इसमें इस्तेमाल करेंगे और कफ रेमेडीज जो है हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो ये इसका ट्रीटमेंट। और आपको इसके साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट नुस्खा बताने जा रहा हूं जो हर्बल ट्रीटमेंट है आपका। हर्बल ट्रीटमेंट, उसमें सिर्फ 4 चीजें हैं जो आपके घर में या आसपास आपके मिल सकती हैं, उससे आप घर में एक जो है हर्बल टैबलेट बना सकते हैं खुद भी सर्दी के मौसम में। उसमें देखिए वो 4 चीजें कौन सी हैं, आप यहां पर देखिए। इसमें देखिए आपको मैं एक हर्बल ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूं कॉमन कोल्ड या विंटर कफ का। ये चीजें जो है आप आसानी से आपके आसपास मिल जाएंगी। जैसे आपका ये बादाम है, 50 ग्राम बादाम ले लीजिएगा। ये है आपकी मुनक्का, 50 ग्राम मुनक्का ले लीजिएगा। ये है आपका सफेद मिर्च या फिलफिल, सफेद भी इसको कहते हैं, दखनी मिर्च भी इसको कहते हैं। और ये होती है कूजा मिश्री, ये कूजा मिश्री। ये सब्सटेंस जो है आप लेके जो है आप बादाम को, सफेद मिर्च को और कूजा मिश्री को एक साथ जो है ग्राइंड कर लें। उनको अच्छी तरह से ग्राइंड करके उसके बाद ये जो मुनक्का है आपकी, इस मुनक्का के जो है आप बीज निकाल दें, सीड निकाल कर, फिर जो है उसी को थोड़ा सा रब कर लें, या तो सिल पर कर लें या ग्राइंडर कर लें। ग्राइंड करके उसमें और कोई चीज आपको नहीं मिलानी है, सिर्फ जो है मुनक्का ही से ही, जब ये सब मुनक्का आपकी ग्राइंड हो जाए, ये पाउडर जो इन 3 चीजों से बना है यानी कि कूजा मिश्री, दक्षिणी मिर्च या सफेद मिर्च से और बादाम से जो आपका पाउडर बना है, वो आप इसमें अच्छी तरह से इस तरह से मिलाते हुए आप चने से डबल गोली, चने से बड़ी डबल टैबलेट जो है आप फॉर्म कर ले और सुबह और शाम सिर्फ एक एक गोली लीजिए। आपको 100% जो है कॉमन कोल्ड में रिलीफ मिलेगा। तो ये आपका हर्बल ट्रीटमेंट। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।